एक मगरमच्छ की ऐसी भी क्या मजबूरी होती है कि वो इस चिड़िया को मुंह में लेने के बाद भी नहीं खा पाता, जबकि दूसरे जानवरों को तो बड़े आराम से चटकर जाता है। जब मगरमच्छ शिकार करता है तो अक्सर मांस के टुकड़े मगरमच्छ के दांत में फंस जाते हैं, जिससे उसके दांतों में कीड़ा लग सकता है। और क्योंकि हमेशा मगरमच्छ डेंटल हाइजीन को प्रायोरिटी देते हैं, इसीलिए फिर वो नदी किनारे मुंह खोलकर अपने डेंटिस्ट को इशारा करते हैं। जिसके बाद मगरमच्छ की पर्सनल डेंटिस्ट चिड़िया, बोले तो प्लोवर बर्ड, अपनी टीम के साथ आती है और मगरमच्छ के मुंह के अंदर जाकर फंसे हुए मांस के टुकड़ों को खा कर साफ कर देती है, जिससे चिड़िया का पेट भर जाता है और मगरमच्छ के दांत साफ हो जाते हैं।